हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल केमिस्ट ज्ञान में। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताने वाला हूँ खांसी के दो बढ़िया सिरपों के बारे में जो कि काफ़ी ज़्यादा असरकारक और अच्छे सिरप हैं। तो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे सिरपों के बारे में। तो फ्रेंड्स, जल्दी से आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। इसी तरीके की वीडियो मैं आपके लिए बनाता रहता हूँ। तो फ्रेंड्स, अक्सर आपने देखा होगा खांसी का सिरप आपको चाहिए होता था बाजार से कोई सा भी सिरप बिना दे के ले आते हैं, जबकि इसमें दो तरह के सिरप आते हैं। एक आता है ये लिखा हुआ है इसके ऊपर फॉर ड्राई कफ, और आप देख सकते हैं इसके ऊपर लिखा हुआ है फॉर बैड कफ, मतलब ये सूखी खांसी के काम में आता है। और ये वाला सिरप कफ वाली खांसी और प्लस जिसमें सांस वगैरह फूलती है उसमें काम आता है। फ्रेंड्स, कभी भी आप सिरप देख कर के लेना चाहिए, अच्छी कंपनी का ब्रांडेड और असरकारक होना चाहिए। तो फ्रेंड्स, बात करते थे पहले हम सूखी खांसी सिरप के बारे में। तो फ्रेंड्स, देख सकते हैं जो सिरप आता है जीडेक्स सिरप आता है बोकार्ड कंपनी की तरफ से। और फ्रेंड्स, बात कर लेते हैं इसकी प्राइस की। तो इसका प्राइस है 158 रुपीज़। फ्रेंड्स, बात कर लेते हैं इसकी कंपोजिशन की। तो इसके अंदर डेक्सा मेथफॉर्मिन हाइड्रोब्रोमाइन एंड क्लोरफाइनमाइन एंड मेल्टेड। फ्रेंड्स, काफ़ी ज़्यादा अच्छा असरकारक है। आप एक दो बार पीने में ही आपको खांसी में बहुत ज़्यादा आपको आराम मिलेगा, और दो तीन दिन आपने लगातार लिया तो आपकी खांसी गायब ही हो जाएगी बिल्कुल। तो फ्रेंड्स, इस सिरप को खांसी में आप यूज करें और काफ़ी ज़्यादा अच्छा सिरप है। फ्रेंड्स, बात करते हैं दूसरे सिरप की, जो कि फ्रेंड्स देख सकते हैं ये है फॉर बैड कप। इसका नाम था जीडेक्स, और दोनों ही कंपनी के आते हैं, और इसका नाम होता है ब्रोजीडेक्स। देख सकते हैं फॉर बैड कप। फ्रेंड्स, बात कर लेते हैं इसकी प्राइस की। तो इसका प्राइस है 142 रुपीज़। फ्रेंड्स, बात करते हैं इसकी कंपोजिशन की। तो टर्बूटालाइन सल्फेट ब्रोमैक्सिन गुआफेंसिन मेंथोल सिरप। फ्रेंड्स, कफ वाली खांसी के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा सिरप है ये। और ऐसे लेने का जो तरीका होता है, तो आप बच्चे को एक चम्मच और बड़े को दो दो चम्मच दिन में 3 बार दे सकते हैं। फ्रेंड्स, काफ़ी ज़्यादा असरकारक सिरप है ये कफ वाली खांसी के लिए। और कभी भी आपको खांसी के सिरप की सिरप लेना हो तो आप इन दोनों में से अपने हिसाब से सूखी खांसी या गीली खांसी जैसे भी प्रॉब्लम हो हिसाब से आप ले सकते हैं। फ्रेंड्स, आई होप कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, चैनल में सब्सक्राइब कर देना, और आपका कोई सवाल हो आप मुझसे कमेंट में पूछ सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आई होप कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। तो जब तक के लिए बाय बाय एंड टेक केयर।